मेरा नाम रवि है। मेरा नाम सोनू है। मेरा नाम ऋषभ है। हम गवर्नमेंट गर्ल हाई स्कूल गांधीनगर के बच्चे हैं। हमने मच्छर भगाने वाला वोल्केनो बनाया है। हमने मच्छर भगाने वाला वोल्केनो बनाया है, जिससे कि जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि मच्छर और वो जो भी मस्कीटोज है बड़ी मात्रा में बढ़ गए हैं, जिससे कि हमें बड़े सारे इन्फेक्शंस हो रहे हैं, जैसे कि मस्कीटोज, चिकनगुनिया आदि। और इससे हमें ये बेनिफिट मिल सकता है कि लोग रात को आराम से सो सकते हैं और जो भी आगे का कार्य हो वो आराम से कर सकते हैं वो लोग। इसमें नीम की पत्ती और कोयला और जला के रख दीजिए। इससे कोई केमिकल भी नहीं है और नेचुरल भी है। हम चाहते हैं कि हर घर में मच्छर भगाने वाला वोल्केनो होए।